नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे जयश्रीम चैनल पर। क्या आपको हिचकी आ रही है? अगर हाँ, तो इस वीडियो में जो होम रेमेडीज बताए गए हैं उसको ट्राई कीजिए, आपको फायदा होगा। सबसे पहला उपाय, 1 चम्मच हल्दी का पाउडर पानी के साथ पीजिए। दूसरा उपाय, मूली का जूस पीजिए। तीसरा उपाय, सौंठ और गुड़ को गर्म पानी में मिलाकर पीजिए। चौथा उपाय, गन्ने का रस पीजिए। पांचवा उपाय, जीरा खाइए। अभी छठा उपाय, 10 ग्राम तुलसी का रस लीजिए, 5 ग्राम शहद लीजिए। इन दोनों को अच्छी तरह से मिक्स करके उसे आपको ग्रहण करना है। थैंक यू फ्रेंड्स, वीडियो वॉच करने के लिए। अगर आपको कुछ भी क्वेरी है तो आप हमें मेल ड्रॉप कर सकते हैं।